อ
माय चैनल। सो मैं आ गई हूँ एक और नई वीडियो लेकर के। ये किसी का रिक्वेस्ट था, पंजाब की बिस्किट के साथ ब्लैक पाउडर क्रंच करने का। तो आज भी मैं घर पे थी तो मैंने सोचा ये रिक्वेस्ट पूरी करते हैं और मैं ये कॉम्बिनेशन फ़र्स्ट टाइम ट्राई करने वाली हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।
बहुत ट्राई करा मग वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब।